ओ चेक कर मित्रा दी टॉप ये तो मैं एलसीडी लगा ले से वापस दे मेरे बेइज्जती हो जूस ना दे मत साफ इंदा ओ दे छाड़ो आज यार चक्कर टी करन दे अल्लाह चल रही सजी जाना ये कम ब्रेक दे और दिन में रात है भाई जाना नहीं क्या जाना जी थोड़ी की थला पैनल ले आऊं यार एक लगता कौन नहीं जाना सही नहीं जाना असा मेरा 2 बजे ट्रेन ओ मार दी बाकी चली उठ जाग हो रहा नहीं बहना ने जाना हैं वो तो सारे ले सा ओदा यकम तो जाना किधर यकम तो बाद जाना ये काम तो बाहर जाना ने ऐसे ही बस मैं पैसे से मैं बड़े होके इकट्ठे कराए ने मैं कहा यक्का बना दे मैं थोड़े को ले ले सांग को सही दिल को यार मैं कह जाऊंगा तो बाजार बुजुर फेर उसा मैं कर बाबू नहीं ये काम तो नहीं जाना उसके बाद यक्का में जाना हाथ पे ना यकम तो नहीं ये साहब हो मैं फोन भेज के जब मैं जाना मेरे बाबू का एक्सीडेंट हुआ तो मैं तो सर थोड़ा फोन अगे पे है कल फ्लैक्स ਅੱਗੇ ਪਿਆਣ ਦਾ ਮੈਨੇ ਮਕਸਦ ਮੈਂ ਚਾਹੀਦਾ बाकी ਸਹੀ सारा हो गया फ्लैक्स जनाब मैं सारी दुकानों को पूछ ही लाहौर जाना सही जब नहीं कोई सदी दसया सदी भाई मैं लाहौर ये भेज के जाना है मेरे को पैसे नहीं है मैं नहीं जाऊंगा सही मेरे पैसे दे दो भंगे रख लो सजी बाद मेरे को पैसे लेके मोड़ नहीं दे छोड़ो नहीं तो मैं हमारी बट्टा करना ही बंद हो गया मैं दाल चैलेंज करा सारे में ना दिया सिर्फ 6000 रुपए मेरे 2 रुपया नहीं मैं कासम साहब से लेना हां मैं फिल्मां ने छड़ी रखे तब सही दसया थोड़े पैसे मांगे जे कोई ना कसम आप ज्यादा में पैसे मांगे वो तो मंगना ही है तो खाता भी पूरा सामान के गवास छोड़ दो कसम साहब ने स्क्रॉट बने मार जांदी ताई तो हुन तयो कोई गाली उसने कीमती साथ गवास छोड़ दे स्क्रॉट बजे मैं दिल लगा ले कर दे मैं तू हाथ छोड़ देने के रात 2 बजे ते फिल्मां वेख रहा मैं अगले दिन सदा टिकटॉक तो मैसेज कीता सजी सो जाओ यार अगर इस बंदे ने कांटेक्ट करना मैंने 12 बजे के बाद करो ए जीत दा बैठो दी फोन से वो तो पहले फोन करते रहो मैं कितने बजे सोना तू 2 बजे के दिन जा 3 बजे मैं सोना तो ना मेरी रूटीन तो यार तेरी शर्म भी नहीं आंदा दाढ़ी रख के तो 2 ए मैं पैसा कमाया करने हो रही है सवाल सदा तेरा ऑनलाइन बंद है ऑनलाइन टिकटॉक पे नहीं और एक खमोशी है खमोशा जी खमोश रहना खमोशी ऐप है खमोशी ऐप है खमोश रहना है बाद ये जो कदम फटना ना मैं तो ने सेल्फी देनी मैं तो कोई गड्डी बजा मेरे को लग गया कर मतलब फिर तो तेरे मगर कोई जसूस लाना चाहिए वो ग्रिगारा तो पहले ही सराहना डाल ईशा को मुझे मशहूर होया मार छड़े अल्लाह का नाम टिकटॉक पे नाल ही मशहूर हो के नाल ही मार शेर हुंदा मैं मत्रियां दा जैक दित्ता लोग ये दसा जी आकड़ के गया है ना हुन दुकान ते भी हुन इधर टैक्स लगना और शेरू आ फोन बेचना है एक्सचेंज वाला 3200 रुपए का लेना है कितना काम मोबाइल में रखी जावा मैं यार पड़ा वो जेड़ा मैं तान दर्दा ना मैं ताई तो ते ला मैं तेरा प्यार करदा आकाश में सही बंदा या तान नहीं दर्दा तान दो सदा को केड़ी तान दा आ गई ऐदा है वो मैं ना पे तांग कर देना जैक ना मैं जैक को देता थोड़ा याद करके वाकई सुनी भाई जान हम मौलवी को ले लेता मैं कह जा ले हट के मैं 3 रुपए लेता मैं नौकरी का जैक दे